हेक्टो ने इस एरिया में लाया, इसके साथ में ही है अल्टरनेट रास्ता। वो देखो ओ पपीज, हेक्टो के फ्रेंड्स। ओ वाओ, मैं भी मिस कर दूँ। ये यहाँ पे हेक्टर के फ्रेंड दिख। ये देखो मेरे चीकू को भूख लग रही है। कितना खुश हो रहे हैं देखो। हाय पपीज, हेलो, ये किधर है? हाय।